नमस्कार, माझं नाव आकाश अनंत कोमनाथ. मी महाराष्ट्राचा विद्यार्थी आहे आणि मी टर्नोपिल नॅशनल मेडिकल युनिव्हर्सिटीमध्ये शिकत आहे. मी 3ऱ्या वर्षात आहे. तर मी तुम्हाला इथली करंट सिचुएशन सांगत आहे. मेरे कुछ दोस्त यहाँ पे है अलग अलग स्टेट्स के, वो भी यहाँ हॉस्टल में फंसे हुए हैं. वो लोग तुमसे कुछ बातचीत शेयर करना चाहते हैं. अभिनव प्लीज स्टार्ट. मैं जो हूँ सो बिहार से हूँ और यहाँ पे मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ. यहाँ का कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है क्योंकि कल रात से यहाँ पे सायरन बज रहा है और कभी भी यहाँ पे अटैक हो सकता है. और उसके कल रात में भी इतना ज़्यादा पैनिक कंडीशन हो गया कि हम लोग जो है सो बंकर्स में गए थे, लेकिन वहाँ सफोकेशन का ही बहुत माहौल था. यहाँ पे हम लोग कैश भी नहीं निकाल पा रहे. कंडीशन बहुत ख़राब है. हम लोग बस वेट करें कि इंडियन एम्बेसी के थ्रू हम लोग को यहाँ से इवैक्यूएट किया जाए. मैं शिवानी एमपी इंदौर से बात कर रही हूँ. मैं खुद भी यहाँ फर्स्ट ईयर स्टूडेंट हूँ. यहाँ बहुत ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन है एंड आई रिक्वेस्ट इंडियन गवर्नमेंट टू कि हमको जल्दी से जल्दी इंडिया बुला ले. और बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहा है, स्पेशली घर वाले भी. यहाँ का मार्केट का भी कंडीशन कुछ मार्शल लॉ के अकॉर्डिंग जो है सो बहुत लिमिटेड टाइम के लिए खुला हुआ है और हम लोग यहाँ से कैश तो नहीं निकाल पा रहे हैं. हम लोग को ये भी अपडेट मिला है कि इंडियन गवर्नमेंट जो हमारे लिए फ्लाइट भेज रही है दूसरे कंट्री से, मे बी पोलैंड से या कहीं और से, तो उसके लिए वो लोग बहुत ज्यादा पैसा चार्ज कर रहे हैं और अभी हम लोग यहाँ पे कैश पैसा नहीं निकाल पा रहे हैं. तो हम लोग पता नहीं कैसे पे करेंगे. तो उस चीज को ज्यादा भीड़ है, हमारा कुटी हो जाती है वहाँ पे पैसे लेने जाती है क्योंकि यहाँ के सिटीजन भी काफी ज्यादा, सभी को कैश चाहिए. इट्स नॉट पॉसिबल कि इंडियन स्टूडेंट्स को प्रायोरिटीज दी जाए. और कुछ एटीएम तो आउट ऑफ कैश भी है, तो हम लोग कैश भी नहीं कलेक्ट तो हम लोग 60-70,000 रुपीज अभी पे नहीं कर पाएंगे. हम लोग को पोलैंड से जाना हो या कहीं से भी जाना हो, फिर हम लोग को यहाँ पे रुकना पड़ेगा. तो प्लीज इस चीज को आगे बढ़ाया जाए कि हम लोग के पास इतना यहाँ पे कैश नहीं है कि हम लोग 60-60 हजार 70-70 रुपया दे पाएंगे यहाँ से वापस जाने. पहले से हमने टिकट बुक की हुई थी और वो भी पैसा भी अभी तक नहीं मिला है. तो प्लीज इंडियन गवर्नमेंट हमको फ्री से यहाँ से इवैक्यूएशन कर दीजिए. मैं ईशा, मैं यूपी से हूँ. यहाँ पे बहुत ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन हो रखी है. प्लीज मैं इंडियन गवर्नमेंट से यही अपील करूंगी कि प्लीज हम लोगों को जल्दी से जल्दी यहाँ से निकालें. I'm Malvika from Kerala, and I also request what my friends has to say. It's the same thing. That we request Indian Embassy to rescue us as soon as possible. देखिएगा, ये सब सारे मेरे फ्रेंड्स हॉस्टल में फंसे हुए. हम लोग अलग अलग रूम्स में रह रहे हैं, लेकिन डर का माहौल सभी जगह है. ये भी बहुत लोग डरे हुए हैं. इनके भी पेरेंट्स कॉल कर रहे हैं. कुछ लोग तो यहाँ कल रात सो नहीं पा रहे, रो रहे थे, चीख रहे थे. तो हम यही अपील कर रहे हैं कि हम लोग को जल्द से यहाँ से रेस्क्यू किया जाए इंडियन गवर्नमेंट्स की थ्रू. और यहाँ की सिचुएशन ऐसी है फिलहाल कि यहाँ पे अटैक तो नहीं हुआ, लेकिन डर का माहौल बहुत है. और ऐसा नहीं कह सकते कि यहाँ कुछ नहीं हो सकता. फ्यूचर किसी ने नहीं देखा है. यहाँ टर्नोपिल के पास 1.5 घंटे का एक सिटी है, रिवेने करके. टर्नोपिल की जगह रिवेने में हमला कर दिया गया है. तो टर्नोपिल बच गया और रिवेने में हमला हो गया है. तो आगे 10 मिनट में, 15 मिनट में या फिर 2-3 घंटे बाद क्या हो सकता है टर्नोपिल में, किसी को कुछ भी पता नहीं है. तो हम यही अपील कर रहे हैं इंडियन गवर्नमेंट से कि आप तुरंत हमको इवैक्यूएट कर लीजिए यहाँ से. थैंक यू.